associate professor in the Department of Science and Technology at Jyoti Vidyapeeth Women's University, Jaipur. Today I am going to take the lecture on the topic reliability testing. Reliability testing is a type of testing to verify that software is capable of performing a failure-free operation for a specified period of time in a specified environment. Reliability means what? Reliability is yielding the same. Okay. In other terms, you can say the word reliable means something is dependable, and that is that it will give the same outcome every time. Okay. So the same is true for reliability testing. Like reliability testing in software assures that the product is fault-free and is reliable for its intended purpose. अगर हम सिंपल शब्द में कहना चाहें तो रिलायबल मीन्स क्या होता है, किसी भी चीज़ पे पूरी तरह से विश्वास करना कि जो ये कह रहा है वो सही है या नहीं. इसी तरह से हम सॉफ्टवेयर की बात करते हैं तो जब रिलायबिलिटी टेस्टिंग करते हैं तो हम ये पाते हैं कि जो सॉफ्टवेयर जो हमने बनाया है वो एश्योर कर देता है जो प्रोडक्ट है वो हमारा फॉल्ट फ्री है. ठीक है, तो इसका मतलब ये हो गया कि दैट प्रोडक्ट इज़ रिलायबल. ओके, सो अगर हम एग्जाम्पल की बात करते हैं तो द प्रोबेबिलिटी फॉर दैट पी सी इन अ स्टोर इज अप एंड रनिंग फॉर 8 hours विदाउट क्रैशिंग इज 99%, दैट इज रेफर्ड एज रिलायबिलिटी. अब रिलायबिलिटी टेस्टिंग इज कैटेगराइज इनटू 3 segments. व्हाट आर दिस 3 segments? दीज आर मॉडलिंग, मेजरमेंट एंड द इम्प्रूवमेंट. ओके, so this formula is used for calculating the probability of failure. Probability is equals to number of failure cases divided by the total number of cases under considerations. So we can calculate the probability. Now come to the factors influenced software reliability. That the number of faults present in the software, the way users operate the system. This reliability testing is, this is one of the better software quality. Okay, so this helps to discover many problems in the software design and functionality. So the main purpose reliability ka kya ho jayega, reliability testing ka, is to check whether the software meets the requirements of customer's reliability. Okay, so the reliability testing will be performed several ways. Complex system will be intended at the unit assembly subsystem. That's why I'm saying that reliability testing is important. Okay, so the next is why do reliability testing. करते क्यों है reliability testing? तो reliability testing इसलिए की जाती है क्योंकि software की जो performance है वो हम देख सकें. तो basically the objective क्या होता है इसके पीछे, कि हम to find the structure of repeating failures. जितने वो failures अगर बार बार continuously repeat हो रहे हैं तो उसको हम find out कर सकें. और to find the number of failures occurring इन अ स्पेसिफाइड अमाउंट ऑफ टाइम. और इस पर्टिकुलर अमाउंट ऑफ टाइम पे ही ये जो पर्टिकुलर फेलियर है वो अकर होता है. ठीक है, तो वो हम रेक्टिफाई कर देंगे. और नेक्स्ट है टू डिस्कवर द मेन कॉज ऑफ फेलियर. ठीक है, तो मेन कॉज फेलियर का बताना. और टू कंडक्ट परफॉर्मेंस टेस्टिंग ऑफ वेरियस मेथड्स ऑफ सॉफ्टवेयर एप्लीकेशन आफ्टर फिक्सिंग डेटा फिक्सिंग डिफेक्ट. ओके, सो दीज ऑल आर द 4 objectives बिहाइंड परफॉर्मिंग रिलायबिलिटी टेस्टिंग. नाउ कम टू द टाइप्स ऑफ रिलायबिलिटी टेस्टिंग. फर्स्ट इज द फीचर टेस्टिंग. फीचर टेस्टिंग चेक्स द फीचर प्रोवाइडेड बाय द सॉफ्टवेयर एंड इट्स conducted in the following step. Okay, so the thing is in this
interaction between actually feature means what? Extraction of that features which is important or as per the demand. Okay, so here the each operation in the software is executed at least one, so that we can extract the feature, right? So the interaction between the two operations is reduced, and each operation have to be checked from checked for its proper execution. Now another is the load testing. Load testing means what? Usually the software will perform better at the beginning of the process, and after that it will start degrading. Load testing is conducted to check the performance of the software under maximum workload. Ab second hamare aate hain to usme kya dekhenge, regression test. Regression test bhi main aapko प्रीवियस सेशन में बता चुकी हूँ, ठीक है? तो दिस इज़ बेसिकली यूज टू चेक वेदर एनी न्यू बग्स हैव बीन इंट्रोड्यूस्ड बिकॉज ऑफ फिक्सिंग. ओके, सो द नेक्स्ट इज द टेस्ट प्लानिंग फॉर रिलायबिलिटी. दिस द रिलायबिलिटी testing is considered compared to other types of testing. So so the proper planning and management is required while doing reliability testing. Okay, so क्योंकि किसी भी चीज़ को करते समय एक planning की ज़रूरत ज़रूर होती है कि पहले हमें क्या चीज़ करनी है, ठीक है? तो to begin the reliability testing, tester has to keep following things. What? Establish reliability goals, develop operational data, operational profile, plan and execute test, use test results to derive decision. And there are three categories in which we can perform the reliability, that is testing, measurement and improvement. ठीक है, अब जो key features, key parameters you can say, वो कौन कौन से involved होते हैं reliability testing में? probability of failure free operation, length of time and free operations, and the environment in which it is executed. Okay, because execution is important for every task. ठीक है, अब इसमें क्या हो गया, सबसे पहले स्टेप हम देखते हैं मॉडलिंग. मॉडलिंग में क्या होगा, बेसिकली सॉफ्टवेयर मॉडलिंग क्या टू इसको टू कैटेगरीज में डिवाइड कर सकते हैं. प्रोडक्शन मॉडलिंग और सेकंड क्या हो गया, एस्टिमेशन मॉडलिंग. तो प्रोडक्शन मॉडलिंग में क्या हो जाएगा, मीनिंगफुल रिजल्ट कैन बी ऑब्टेन by applying suitable models and assumptions and abstractions can be made to simplify the problem, and no single model will suitable from the situations. Okay, so the major difference of two models are you see here, in issue is the data reference. Prediction model means it uses historical data, and the another reference is the when used is in used in development cycle. In development side, there are various phases, like analysis phase is one of the important phase. So all six phases, and you use historical data. And if we're talking about estimation model, means it uses current data from the software development. You or
नेक्स्ट देखते हैं कि टाइम फ्रेम के में क्या है, अपनी जो है राय रखते हैं, ठीक है। अब सेकंड स्टेप में क्या आता है, मेजरमेंट। मेजरमेंट में क्या हो जाएगा आपका, सॉफ्ट रिलायबिलिटी कैन नॉट बी मेजर डायरेक्टली एंड हैंस अदर रिलेटेड फैक्टर्स आर कंसीडर्ड इन ऑर्डर टू एस्टिमेट द सॉफ्टवेयर रिलायबिलिटी। सो द करंट प्रैक्टिस ऑफ सॉफ्टवेयर रिलायबिलिटी मेजरमेंट इज डिवाइडेड इनटू फोर कैटेगरीज। व्हाट आर दोस फॉर दोस कैटेगरीज, लाइक रीजनेबल मैट्रिक्स एंड यू कैन से मेजरमेंट। एक्चुअली आई हैव ऑलरेडी डिस्कस्ड अबाउट दैट, एक तरीका होगा जिससे कि हम उसको नापते हैं, ठीक है। तो प्रोडक्ट मैट्रिक्स में क्या हो गया, प्रोडक्ट का मेजरमेंट होगा। अब प्रोडक्शन मैट्रिक्स फॉर द कॉम्बिनेशन ऑफ वीडियो और ऑडियो, सो सॉफ्टवेयर साइज इज इम्पोर्टेंट। मीन वाइल द सेकेंड स्टेप इज द फंक्शन पॉइंट मीट्रिक। इन फंक्शन पॉइंट मीट्रिक दैट इज द LOC इन सॉफ्टवेयर साइज एंड इन फंक्शन पॉइंट मीट्रिक मीट्रिक्स द मेजरिंग ऑफ फंक्शनैलिटी ऑफ द सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट एंड इट विल ऑफ कोर्स कंसीडर, इसमें जितने भी इनपुट आउटपुट मास्टर फाइल्स होते हैं ये सारी चीज़ें इंक्लूड हो जाएंगी। ओके, सो इट मेजर द फंक्शनैलिटी डिलीवर्ड टू द यूज़र एंड इज इंडिपेंडेंट फॉर द प्रोग्रामिंग लैंग्वेज। एंड द अनदर इज द कॉम्प्लेक्सिटी। कॉम्प्लेक्सिटी मीन्स डिवाइडेड इनटू सॉ एंड समटाइम्स इन अ वेरी लार्ज प्रोजेक्ट the project is very much complicated, so it is not possible for us to distribute all these teachers in an equal manner. So complexity if you talk about the test coverage matrix, means it is a way of estimating fault and reliability by performing the complete test of software products. Okay, अब second हम आते हैं project management matrix पे। इसमें क्या होता है, researchers have realized the good performance and second is the good management by using better development process, risk management process, in configuration management process, etc. So these all comes in the category of product. So the next is the process matrix. In process matrix, the quality of the product is directly related. There are three things, process, project and project, I told you in the previous sessions. And the product meaning is what, project manager matrix, इसमें हमने देख लिया कि good management होगा, you can achieve the cycle directly by using betterment. So this the fourth is the fault and failure matrix. Naam se pata chal raha fault and failure matrix. Okay, so fault and failure matrix are mainly used to check whether the system is completely failure free. Okay, so the next ho gaya hamara system इम्प्रूवमेंट, सॉरी स्टेप थ्री में इम्प्रूवमेंट देखेंगे, उसमें जो हमने चीज़ बनाई हुई है, तो इम्प्रूवमेंट के कंप्लीटली डिपेंड्स अपॉन द सिस्टम एंड
और इसमें क्या करेंगे, मीन्स कोई भी चीज़ अगर फॉल्ट रह गई है, छूट गई है, तो इम्प्रूवमेंट का टाइम मिलता है। जैसे बच्चों को क्या करते हैं, ग्रेस मार्क्स दे देते कभी कभी एक, तो इसका मतलब ये नहीं कि उसने बाकी क्वेश्चंस किए नहीं होंगे, अटेम्प्ट या अच्छे नहीं किए होंगे। ओके सो हमें वहाँ पे क्या लिखना है, क्वेश्चन भी लिख देना हो, आंसर भी लिख देना, ठीक है। आप ना, हमारा जो ये हो गया क्या, स्टेप 3 हो गया हमारा इम्प्रूवमेंट। अब हम आते हैं रिलायबिलिटी टेस्टिंग अप्रोच पे आते हैं। अब इसमें क्या कोई अप्रोच हम यूज़ कर रहे होंगे, ठीक है। अब वो अप्रोच में क्या आ जाएगा, टेस्ट रिलेटेड रिलायबिलिटी, पैरेलल फॉर्म रिलायबिलिटी और डिसीजन रिलायबिलिटी, ठीक है। तो ये जो चार हैं वो रिलेशनल टेस्टिंग अप्रोच के लिए इसको यूज़ करेंगे, ठीक है। आप जब इंस्टाग्राम में जैसे आप देख सकते हो, टेस्ट रेटेड रिलायबिलिटी, ये कस्टमर 1 है और कस्टमर 2 है, ठीक है। अब इसमें जो हमारी नेक्स्ट उसमें आते हैं पैरेलल फॉर्म रिलायबिलिटी। पैरेलल फॉर्म रिलायबिलिटी मीन्स सर्वे ए है, सर्वे बी है, कस्टमर ये दिया, ये दोनों बराबर होंगे, ठीक है। ऐसा नहीं कि कोई पहले आया तो उसे ज़्यादा मिल जाए, ऐसा नहीं है, ठीक है। तो बहुत सारे एग्जाम्स में जैसे मैं और अब जब हमारे ये जो सर्वे हो गया ए और बी, ठीक है, अब ये खोला तो मीन्स पैरेलली वो क्या हो गया, उस फॉर्म को चेक करेगा, ठीक है। तो मैनी एग्जाम्स हैव मल्टीपल फॉर्मेट्स ऑफ क्वेश्चन पेपर, जैसे हो गया लाइक पैरेलल फॉर्म्स ऑफ एग्जाम प्रोवाइडेड बाय एंड सिक्योरिटी देन ग्रुप। और अगर हम सिक्योरिटी पैरेलल फॉर्म की बात कर रहे हैं, तो एलिजिबिलिटी इज एस्टिमेटेड बाय एडमिनिस्ट्रेटिंग बोथ फॉर्म्स ऑफ द एग्जाम टू द सेम इन ग्रुप ऑफ एग्जाम्स। तो इसमें क्या होगा कि ये जो रिलायबिलिटी में मेजर करेगी हाउ कंसिस्टेंट एग्जामिनी स्कोर कैन बी एक्सपेक्टेड रेस्ट साइट्स, ओके। और यू कैन से एक्सपेक्टेड क्रॉस द क्रॉस ऑफ टेस्ट फॉर्म्स, ओके। नेक्स्ट हमारा आता है डिसीजन कंसिस्टेंसी। आफ्टर डूइंग द टेस्ट रेटेड रिजल्ट्स एंड वी फाउंड दैट माय नेम इज मिसिंग, सो आई सेड टॉक टू सर एंड देन आस्क हिम एंड डू व्हाटएवर यू वुड लाइक टू, ओके। सो द नेक्स्ट इज द डिसीजन कंसिस्टेंसी। डिसीजन कंसिस्टेंसी मतलब कि आफ्टर डूइंग टेस्ट रिलायबिलिटी एंड इसमें हम देखेंगे एनी कोई भी चीज़ बनाते समय डिसीजन भी बहुत इंपॉर्टेंट होता है, तो उस डिसीजन में कई लोग हैं तो कई लोगों की सहमति भी ज़रूरी हो जाती है, ठीक है। तो आफ्टर डूइंग टेस्ट रिजल्ट स्टोर्ड पहले क्या हो रहा था कि हम जैसे सर्वर ए था, सर्वर बी था, अब ये दोनों आपस में बराबर जब किए गए हैं तो इनकी ड्यूटी और कीप वो क्वेश्चन को उस तरह से चेक करें, ठीक है। तो अभी क्या था, ये हमारा अगर हम बात करते हैं कि इम्पोर्टेंस ऑफ रिलायबिलिटी टेस्टिंग की, तो इम्पोर्टेंस ऑफ रिलायबिलिटी टेस्टिंग में क्या हो जाएगा हमारा कि इसमें थॉरो असेसमेंट होगा रिलायबिलिटी का, विच इज़
रिक्वायर्ड टू इम्प्रूव द परफॉर्मेंस, जिससे हम सॉफ्टवेयर जो प्रोडक्ट और प्रोसेस की परफॉर्मेंस को इम्प्रूव करेंगे, ठीक है। अब चेक कैसे करेंगे, जैसे लार्ज नंबर ऑफ टेस्ट केसेस शुड बी एन एक्सपेक्टेड पीरियड ऑफ टाइम टू फाइंड आउट हाउ लॉन्ग सॉफ्टवेयर विल बी एग्जीक्यूट, कितने टाइम में, मतलब कितना टाइम इसको लगेगा विदाउट फेलियर के लिए, ठीक है। अब जो टेस्ट केसेस डिस्ट्रीब्यूशन है शुड मैच द एक्चुअल और प्लान्ड ऑपरेशनल प्रोफाइल ऑफ द सॉफ्टवेयर, सो द मोर ऑफन अ फंक्शन ऑफ द सॉफ्टवेयर इज एग्जीक्यूटेड द ग्रेटर परसेंटेज ऑफ टेस्ट केसेज दैट शुड बी एलोकेटेड टू दैट फंक्शन और सबसेट। अब टूल्स क्या होते हैं रिलायबिलिटी टेस्टिंग के, वैल्यूबुल प्लस प्लस, RGA, RCM, ओके। तो समरी क्या हो गया हमारे, रिलायबिलिटी टेस्टिंग इज इम्पॉर्टेंट पार्ट ऑफ रिलायबिलिटी इंजीनियरिंग प्रोग्रामिंग, मोर करेक्टली इट इज़ द सोल ऑफ रिलायबिलिटी इंजीनियरिंग प्रोग्राम। फर्दर मोर रिलायबिलिटी टेस्ट आर मेनली डिजाइन टू अनकवर पर्टिकुलर फेलियर मोड्स एंड अदर प्रॉब्लम ड्यूरिंग सॉफ्टवेयर टेस्टिंग, और ये इसकी थ्री सेगमेंट्स में इसको कैटेगराइज किया गया, मॉडलिंग मेजरमेंट एंड इम्प्रूवमेंट, और जो फैक्टर्स हो गए वो नंबर ऑफ फॉल्ट्स प्रेजेंट इन द सॉफ्टवेयर और द वे यूजर ऑपरेट द सिस्टम। सो दिस इज ऑल अबाउट द रिलायबिलिटी टेस्ट। सो दिस सेशन पावर्ड बाय डिजिटल वर्जन 2.0 ज्योति विद्यापीठ वुमेन्स यूनिवर्सिटी जयपुर। होप यू आर सेटिस्फाइड विद माई डिजिटल सेशन। इफ़ यू हैव एनी क्वेरी प्लीज मेंशन इन कॉमेंट बॉक्स, आई विल resolve it. Thank you.